हेलो गाइस, जय जगन्नाथ। आज मु आसी जाइए एक नया वीडियो नहीं जार वैकेंसी आसूँ रेलवे डिपार्टमेंट तरफ यार टोटल पोस्ट रोचे 368 पोस्ट द रेलवे मिनिस्ट्री तरफ एक वैकेंसी आसी जाइए। तो यार रेलवे रिक्रुटमेंट बोर्ड तरफ यार माने जनरल पिलांग 500 टका पड़ुची फॉर एससी एसटी एंड फीमेल एंड पीडब्ल्यू बीडी एक्स सर्विस मैन 250 टका पड़ुची। यार अप्लाई डेट आसूची 15/9/2025, लास्ट डेट रोचे 14/10/2025। तो क्वालिफिकेशन रोचे ग्रेजुएशन जो भी माने स्ट्रीम रे ग्रेजुएशन करते यहाँ अप्लाई करें। यार पोस्ट नेम रोचे सिलेक्शन काउंसिलर जार टोटल पोस्ट रोचे 368। यहीटा हूँ तार ऑफिशियल वेबसाइट। तार ऑफिशियल वेबसाइट रो लिंक मु डिस्क्रिप्शन में देदेवी, आपन से जाए आवेदन करें। जय जगन्नाथ।